और जो आज विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी, जिस पार्टी की देश के अंदर 13 राज्यों में सरकारें हैं, जिसके देश में सबसे अधिक सांसद और विधायक हैं, मेरे जैसे एक साधारण कार्यकर्ता को देश के सबसे बड़े प्रदेश का अध्यक्ष बना करके जो विश्वास किया, मैं आप सब लोगों से यह निवेदन करना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी गरीबों के कल्याण के लिए काम करने वाला है। मैं सांसद भी हूं, मैं पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भी हूं, इसलिए मुझे कहने में कोई असंकोच नहीं। जो 10 साल तक यूपीए की सरकार चला रहे थे, 12 लाख करोड़ से अधिक का जिन लोगों ने घोटाला किया, माननीय प्रधानमंत्री जी ने नोटबंदी का फैसला किया। ये नोटबंदी का फैसला भ्रष्टाचार और काला धन खत्म करने के लिए है, गरीबी के विरुद्ध लड़ाई लड़ने के लिए है। और राहुल गांधी जी को अगर यह लगता है कि भ्रष्टाचार खत्म करना गलत है, काला धन बाहर लाना गलत है, गरीबों के लिए भलाई का काम करना गलत है, तो मैं राहुल जी और जो भी नोटबंदी के विरोध में उनको कहना चाहता हूं, आप चाहे जिनका विरोध करो, भ्रष्टाचार मिटाने, काला धन बाहर लाने और गरीबों के लिए काम करने की गलती हम करते रहेंगे, हमारी पार्टी करती रहेगी, हमारे प्रधानमंत्री जी करते रहेंगे, क्योंकि हम गरीबी के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं।